तो हेलो गाइस, स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर आ गए वॉशिंग मशीन। देख सकते हो गोदरेज की 8 केजी के अंदर लेके आ गए हैं। देख सकते हो कितने अच्छे हैं। अंदर का टैंक भी देख सकते हो कितना बड़ा साइज़ मिलेगा आपको। और देख सकते हो इसका ड्रायर भी देख सकते हो कितना अच्छा है और फुल साइज़ मिलेगा आपको ये। कलर भी देख सकते हो कितना प्यारा है। गोदरेज कंपनी की मिलेगी, 5 स्टार मिलेगी आपको। टोल फ्री सर्विस मिलेगी, कोई भी दिक्कत होगी कंपनी वाला घर पे आएगा। प्राइस रहेगा बिल्कुल बेस्ट हमारे तरफ से। कॉन्टैक्ट कीजिए।